दोस्तों ये लड़का इस एक्ट्रेस को बहुत पसंद करता था, लेकिन इसको नहीं पता था कि ये मर चुका है और वो जाकर उसकी कब्र के ऊपर पेशाब कर देता है और अचानक उसको बिजली का झटका लगता है और उस एक्ट्रेस की आत्मा कब्र से उठकर उसकी बाइक के पीछे चला जाती है, लेकिन उसको पता ही नहीं चलता है कि उसके पीछे कोई है। लेकिन घर में जाने के बाद उस आत्मा ने उसकी माँ को कब्जा कर लेती है। बाद में वो जब वॉशरूम जाता है हाथ मुंह धोने के लिए, तभी उस लड़की की आत्मा के उसके पीछे खड़ी हो जाती है और तभी उस लड़का पीछे मुड़कर देखती है और उस लड़की अचानक गायब हो जाती है और ये लड़का सोचता है कि मैं कुछ गलत दिख रहा हूँ। वो जब पीछे मुड़ती है उस लड़की उसके सामने खड़ी होती है और डर के मारे चीखने लगती है, तुम कौन हो, तुम कौन हो, तुम किधर से आए हो। और उस लड़के ने तब भी बोलता है, तुम मेरे फोटो को चूमा था और तुम मुझे पसंद भी करते हो, वो तो तुम इसलिए इधर आया। हाँ मैं इसलिए इधर आया, अब तुम मुझे शादी कर लो। ये सुनकर तो वो लड़का बहुत डर जाती है। तो दोस्तों आप लोग इसका दूसरी पार्ट देखना चाहते हैं तो वीडियो को एक लाइक कर देना और कमेंट पे पार्ट 2 लिख के जाना।